दोस्तों, क्या आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है? बहुत स्लो आवाज़ आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है, या फिर आपके फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया है? कैसे आप अपने फ़ोन स्पीकर को ठीक कर सकते हैं? इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स मोबाइल में हैं जिसे एक बार अपने मोबाइल के अंदर करने के बाद अपने फ़ोन स्पीकर को नया जैसा बना सकते हैं। जब भी आप अपने मोबाइल में कोई भी म्यूज़िक गाना प्ले करके सुनेंगे, स्पीकर से तेज़ आवाज़ आएगी। अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से बहुत ही कम आवाज़ सुनाई दे रहा है, कम साउंड आ रहा है और इससे लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको मोबाइल के कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स बताऊंगा जिससे अपने मोबाइल में आपको एक बार करना है। फिर आप देखेंगे जब भी आप अपने मोबाइल के अंदर म्यूज़िक प्ले करेंगे, गाना सुनेंगे, स्पीकर से आपको तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा। स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम है ठीक कर सकती हो। अगर आप जानना चाहती हो कि ऐसे स्पीकर प्रॉब्लम ठीक करना है, कैसे अपने फ़ोन स्पीकर को नया जैसा बना सकोगे, वीडियो को बिना उसकी पूरे आखिर तक ज़रूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे अपने मोबाइल स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। अगर स्पीकर से बहुत स्लो आवाज़ आ रहा है, कम आवाज़ सुनाई दे रहा है, अपने मोबाइल स्पीकर को ठीक कर सकते हैं, नया जैसा बना सकेंगे। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल स्पीकर को क्लीन करना है। दोस्तों, स्पीकर के अंदर डस्ट पार्टिकल वगैरह, पानी, कचरा वगैरह ये होगा, इससे आपको बाहर निकालना है, क्लीन करना है स्पीकर। और इसलिए अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च कर लीजिए फिक्स माई स्पीकर, ये लेकर आपको सर्च करना है और ये पहला लिंक ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में वॉल्यूम फुल करना है, ठीक है। वॉल्यूम फुल कर दीजिए। फिर यहाँ पर नीचे आइए, जैसे यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, ये बटन के ऊपर एक बार टैप करना है। जैसे यहाँ पर टैप करेंगे, आपके मोबाइल के स्पीकर से एक अलग ही आपको साउंड सुनने को मिलेगा और स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट, पानी, कचरा, पार्टिकल्स वगैरह है वो यहाँ पर क्लीन हो जाएगा, जिससे स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनाई देगा। तो पहले ट्रिक के अंदर आपको यहाँ पर स्पीकर क्लीन करना है। दोस्तों, दूसरा ट्रिक भी आपको ज़रूर से देखना है। दूसरे ट्रिक के अंदर आपको बताऊँगा कैसे आप स्पीकर को बूस्ट करेंगे। यहाँ पर पहले ट्रिक के अंदर तो आप स्पीकर क्लीन कर रही हो, ठीक है। क्लीन करने के बाद आपको सही से आवाज़ सुनाई देगा, लेकिन वो बूस्ट कैसे करना है स्पीकर, ये मैं आपको दूसरे ट्रिक के अंदर बताऊंगा। यहाँ पर एक बार टैप करना है। टैप करने के बाद स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट, पार्टिकल, पानी, कचरा वगैरह है वो यहाँ पर क्लीन हो जाएगा। स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनाई देगा। ये करने के बाद अभी आपको दूसरा ट्रिक बताता हूँ कैसे आप अपने मोबाइल स्पीकर को बूस्ट करेंगे। और ये बताने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना। आपका लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जहाँ पर भी उसके शेयर करना, ताकि जिन्हें नहीं पता, जो भी अपने मोबाइल में स्पीकर को लेकर परेशान है, स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रही, वो भी अपने मोबाइल के अंदर ये सेटिंग करके स्पीकर को ठीक कर सकें, अपने मोबाइल स्पीकर को नया जैसा बना सकेंगे। दोस्तों, दूसरा ट्रिक, प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च कर लीजिए यहाँ पर वॉल्यूम बूस्टर। सबसे ऊपर ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा, ये ऐप डाउनलोड करना है। अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर ये 4.3 की रेटिंग है, 5 करोड़ से ज़्यादा डाउनलोड से हैं। देख सकते हैं ट्रस्टेड ऐप है, ठीक है। ये ऐप प्ले स्टोर में सर्च करके डाउनलोड कर लीजिए। फिर यहाँ से ओपन कर लेते हैं। जब आप ये ऐप ओपन करेंगे, ये परमिशन अलाउ करना है। ये फुल स्क्रीन के अंदर ये ऐप ओपन नहीं होता, इस तरीके से छोटे से साइज पे ये ओपन होगा, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से पहले बैक करते हैं, तो ये रहा वो ऐप। जैसे ऐप ओपन करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर ये फुल स्क्रीन में ओपन नहीं होगा, छोटे से साइज के अंदर इस तरीके से ओपन होगा, ठीक है। तो ऊपर यहाँ पर एक सेटिंग ऑप्शन है, सेटिंग ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ से सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। ये दोनों ऑप्शन के अंदर इस तरीके से टिक ऑप्शन होना चाहिए। फिर नीचे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, यहाँ पर क्लिक कीजिए और ये 60% पर आपको सिलेक्ट करना है। 60% से ज़्यादा आपको नहीं करना, नहीं तो स्पीकर ख़राब हो सकता है, डैमेज हो सकता है, तो आपको ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। यहाँ से 60% सिलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको यहाँ से बैक करना है। नीचे यहाँ पर एक दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है वॉल्यूम। वॉल्यूम यहाँ पर आप इसे फुल कर सकते हो। मोबाइल में जो वॉल्यूम है, देख सकते हो आप इससे यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो। ये देखिए, मैं यहाँ से वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, ये कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिस तरह आप अपने मोबाइल के अंदर वॉल्यूम रखेंगे, ये उस तरह बढ़ेगा, ठीक है। नीचे ऑप्शन है बूस्ट। यहाँ पर बूस्ट, यहाँ से आपको क्या करना है, 20% आपको करना है, ठीक है। पहले यहाँ पर 20% पर
सिलेक्ट कीजिए। ये करने के बाद फिर आपको अपने मोबाइल के अंदर एक गाना प्ले करके सुनना है, ठीक है। गाना प्ले करके सुनिए और देखना आपके मोबाइल में जो स्पीकर से आपको तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा। लेकिन अगर आप 20% पर करते हो फिर भी आपको लग रहा है आवाज़ कम सुनाई दे रहा है, फिर आप इसे थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, यानी इसे आप 40% कर सकते हो, ठीक है। अभी 40% करने के बाद देखना आपके फ़ोन के स्पीकर से आपको तेज़ आवाज़ साउंड सुनने को मिलेगा। ऐसा हो ही नहीं सकता। सभी मोबाइल के अंदर अगर आप 40% करते हो ये बहुत होता है आवाज़, काफ़ी तेज़ आपको आवाज़ सुनने को मिलेगा, साउंड यहाँ पर स्पीकर से आएगा, ठीक है। अगर फिर भी आपको लग रहा है कम है फिर आप इसे थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ से बूस्ट करना है। आपको सडनली यहाँ से पूरा फुल बूस्ट नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा करके बूस्ट कीजिए। 40% के अंदर देखना आपको स्पीकर से सही से आवाज़ और तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा। और इस तरीके से आप ये 2 सेटिंग केवल अपने फ़ोन के अंदर करके अपने फ़ोन स्पीकर को नया जैसा बना सकती हो। आपके फ़ोन के स्पीकर से काफ़ी तेज़ आवाज़, तेज़ साउंड आपको सुनने को मिलेगा जब भी आप अपने मोबाइल के अंदर म्यूज़िक प्ले करके सुनेंगे या फिर वीडियो देखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।